सेंट्रल गवर्नमेंट ने मैंडेटरी कर दिया है कि रिसर्च ऑक्टेन नंबर 95 से कम नहीं होना चाहिए इन ऑल द फ्यूल्स एंड 20% इथेनॉल ब्लेंडिंग मैंडेटरी कर दी गई है। तो रिसर्च ऑक्टेन नंबर स्टिमुलेट करता है एक्सेलरेशन इन द पर्टिकुलर कार एंड जो इंजन है उसको खराब होने से यहाँ पर बचाता है इफ द ऑक्टेन नंबर्स आर 95 और बिलो, राइट। एंड एक स्पेसिफिक रेंज के अंदर अगर वो मेंटेन करता है तो वो एक कंप्लीट फ्यूल बर्निंग को एनहांस करता है। एंड सबसे बड़ी बात ये पोटेंशियल इंजन डैमेज को रोकता है एंड लो स्पीड्स पे जो फ्यूल है उसका इंपैक्ट डायरेक्टली इंजन के ऊपर ना पड़े या कम पड़े एंड एक्सेलरेशन फेज में गाड़ी जल्दी से जा सके एंड कंप्लीट कंबस्शन ऑफ फ्यूल हो सके एंड पिंगिंग साउंड जो कि इंजन को खराब करती है, वेयर एंड टियर करती है, उसको कम किया जा सके। इस वजह से रिसर्च ऑक्टेन नंबर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सो फॉर मोर सच इन्फॉर्मेशन फॉलो स्लीपी क्लासेस।